Hey guys, once again welcome to Shyama's Makeover channel, and today I'm going to show you crimping hairstyle, creative hairstyle, latest trendy hairstyles. Yes friends, make sure watch this video till the end and subscribe to my channel, share and like. So यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आज मैं दिखाना चाहती हूँ आपको कितनी खूबसूरती से मैंने स्टाइलिंग को किया है। आप देख सकते हैं जो स्टाइल है पूरा क्रिम्पिंग के साथ किया है। इट्स अ ट्रेंडी हेयर स्टाइल। ये स्टाइल रैम शो में भी बहुत अमेजिंग और ब्यूटीफुल लगेगा। सपोज़ कि आपके पास कोई क्लाइंट लॉन्ग हेयर में आई है, आप सोचते हो उनको क्या दें। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पूरे वाले में उनको क्रिम्पिंग कीजिए और इसी तरह क्रिम्पिंग के साथ पतला पतला सेक्शन लेके उनको ट्विस्ट कीजिएगा और हल्का सा एस वेव दे दीजिए। यू कैन सी हेयर मैंने किस तरह से उनके बालों को वेव दिया है ऊपर से और नीचे से जो है इनके बाल पूरे बालों को मैंने क्रिम्पिंग किया है। जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ। मैं नेक्स्ट वीडियो इसी तरह काफ़ी अमेजिंग एंड ब्यूटीफुल स्टाइलिंग का ट्यूटोरियल आपको दिखाना चाहती हूँ। मेक श्योर फ्रेंड्स कि आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा एंड लाइक कीजिएगा। इस खूबसूरत हेयर स्टाइल को करने के लिए मैंने मिस्टर बार्बर का ये मशीन यूज़ किया है। जी हाँ, ये टूल अमेजिंग टूल है। मैं आपको बताना चाहती हूँ मिस्टर बार्बर का ये दो साइज़ है, एक स्मॉल साइज़ और एक बिग साइज़ क्रिम्पिंग आता है। मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप मिस्टर बार्बर का ये बिग साइज़ यूज़ करके इतने खूबसूरत स्टाइल को क्रिएट कर सकते हैं। सो चलिए देखते हैं।